अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज दोस्तों यार यकीन जानो बिल्कुल थक गए हैं। पट्ठे वड्डन आए थे मैं तो मेरा बेटा, ते पट्ठे हैं विरले एवें तरला जाए ते डंगरां नूं मुड़ पाने पैंदे ने, की करिए। ते डंगरां नाल ही जाती लोग हुंदे ने, इन्हां दे आसरे नाल ही माल दा जानवरों का ख्याल किता, पट्ठे पाए ते अल्लाह ताला फल भी लांदा मियाँ। फिर एड्डी तेज़ हवा गुल्ली खड़ी मियाँ, जो सर्दी पर लंघदी। अज तुहानूं पूरी वीडियो विखासा, एंड ते वेख्या जाए सारा सीन एंड दा। मेरे एक गल तुहाडे नाल करनी सी, अगर वीडियो चंगी लगे ना तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करो यार, तो अपनी राय दसा भी करो कमेंट करके तुहानूं वीडियो किहो जी पसंद है, क्योंकि मैं इन्नी मेहनत भी करना। अगर तुहाडे पसंद ही ना आवे वीडियो तो फ़ायदा कोई नहीं मुड़ मैनूं, तो लाजमी यार दस्या करो मैनूं। तो जेह्ड़े दोस्त नवे ने वो चैनल नूं सबसक्राइब भी कर लैन।